हेलो मिस्टर मंटू, मैंने आपके लिए बड़े प्यार से शायरी के कुछ अल्फाज लिखे हैं। अगर शायरी की एक भी लाइन अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए शायरी को शुरू करते हैं। क्या करना कोई गज़ल सुनाकर, मंटू जी क्या करना है कोई गज़ल सुनाकर, क्या करना है यूँ बात बढ़ाकर। तुम मेरे थे, मेरे हो और मेरे ही रहो, क्या करना है दुनिया को बताकर। तुम साथ निभाओगे चाहत से, तुम साथ निभाओगे चाहत से, क्या करना कोई रस्म निभाकर। तुम खफा हो यूं ही अच्छे लगते हो, तुम खफा रहो यूं ही अच्छे लगते हो, क्या करना है तुम्हें पास बुलाकर, पास बुलाकर। मंटू जी ये शायरी आपको कैसी लगी है प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, और वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। थैंक यू मंटू जी।